हेलो विद्यार्थी मित्रों, आपका लेक्चर नंबर 6 में स्वागत है। मुझे मैंने क्या क्या बोलने का है, बोलो बोलो। कुछ नहीं, क्या करें, बोलने के लिए फेस टू फेस मिलना पड़ेगा ना। चैप्टर नंबर 5 कंटिन्यूअस कंटिन्यूटी एंड डिफ्रेंशिएबिलिटी, चैप्टर 5 सातत्य और विकलनीयता। अगर लास्ट टाइम एक्सरसाइज 5.4 फिनिश किया था। नाउ लॉगरिथमिक फंक्शन, डेरिवेटिव ऑफ लॉगरिथम फंक्शंस, डिफरेंशिएशन ऑफ लॉग फंक्शन, लघुगणकीय विधेय नु विकलन। सपोज एग्जांपल y इक्वल टू x माइनस टू x प्लस थ्री x प्लस वन अपॉन x माइनस फाइव, फाइंड dy बाई dx। dy बाई dx हो दो प्रश्न, टेकिंग log बोथ साइड, log y इक्वल टू log ऑफ x माइनस टू प्लस log ऑफ x प्लस थ्री प्लस लॉग ऑफ एक्स प्लस वन माइनस लॉग ऑफ एक्स माइनस फाइव। मल्टीप्लीकेशन में लॉग का प्लस सम होता है, गुणाकार में सरवाड़ो थाय, भागाकार में बादबाकी थाय, अपॉन तो मीन्स माइनस लॉग। नाउ फाइंड डीवाई बाई डी एक्स क्वेश्चन, फाइंड डीवाई बाई डी एक्स, डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। टेकिंग डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स बोथ साइड, लास्ट टाइम हमने लॉग एक्स का डेरिवेटिव देखा था, डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स इक्वल टू वन अपॉन एक्स, डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स वन अपॉन एक्स, वेर एक्स ग्रेटर देन जीरो, वेर एक्स ग्रेटर देन जीरो। लेफ्ट हैंड साइड डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू वाई, log y 1 upon y, but we want derivative with respect to x, therefore y terms, so y 1 upon y into dy by dx. Now derivative log x minus 2, log x 1 upon x, here x is x minus 2, the derivative of x minus 2 is 1, 1 minus 0. Similarly here 1 upon x plus 3 into derivative of log डेरिवेटिव ऑफ एक्स प्लस थ्री प्लस लॉग एक्स प्लस वन डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स प्लस वन इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स प्लस वन इज वन माइनस वन अपॉन एक्स माइनस फाइव इंटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स माइनस फाइव वन। नाउ डीवाई बाई डी एक्स वाई मल्टीप्लीकेशन का, वाई वाई मीन्स x minus 2 into x plus 3 into x plus 1 upon x minus 5 y into all terms as it is all terms, 1 upon x minus 2 plus 1 upon x plus 3 plus 1 upon x plus 1 minus 1 upon x minus 5 finished. More than multiplication or quotient more than 2 or 3 terms, in multiplication 3 terms upon 1 term. Suppose complicated example x power minus 5 x plus 7. So now एक term यह है minus log x plus 7 हो जाएगी और derivative more than 2 or more than 3 terms in multiplication and quotient, then using log both side and then derivative. फर्स्ट टेकिंग लॉग बोथ साइड एंड देन डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स। गुणाकार में त्रण के त्रण थी वधारे पद होय, गुणाकार भाग्याकार में, त्यारे लॉग लई अने पछी विकलन करवानुं, बन्ने बाजु लॉग लईने। आ टाइपना एक एक्जाम्पल हशे, 5.5 ए दिस टाइप ऑफ एक्जाम्पल्स। नाउ सेकंड टाइप, y equal to u of x raised to
v of x. Ux function of x, like as fx, gx, similar at ux and vx, functions of x, ux and vx both. Example, y equal to x raised to sin x. Here ux equal to x and vx equal to sin x, like as sin x raised to log x, ux equal to sin x, vx equal to log x. This type of example, y equal to x raised to x, ux equal to x, vx equal to x, means base and power both side function of x. Base is also in terms of x and power is also in terms of x. Here ux raised to vx means base ux, power vx, both side x function of x, then taking first log both side and then taking derivative both side with respect to x. So jare ans ane chhed ma ghat ne aadhar ma ava x wala pad hoy, x raised to sin x aadhar ma x ghat ma sin x, sin x raised to log x aadhar ghat ma x wala pad, y barabar x raised to aadhar ghat ma x wala pad. Here aadhar ma ux etle x nu vidhay, ghat ma vx etle x nu vidhay, aadhar ane ghat ma x wala પદ હોય ત્યારે પહેલા બંને બાજુ લોગ લેવાનો અને પછી વિકલન કરવાનું ઈઝી થશે. બાકી કોઈ સેકન્ડ મેથડ, બીજી કોઈ મેથડ નથી. દેખે પર કે નો એની મોર મેથડ, ઓન્લી વન મેથડ, ટેકિંગ લોગ બોથ સાઈડ એન્ડ ધેન ડેરિવેટિવ. y equal to ux just to vx type question, so find derivative then taking log both side vx power multiplication में आ जाएगी. हमने last time देखा था कि log p raised to m base any then m into log p power p raised to m power multiplication में आ जाते हैं, घात गुणाकर में भी जाए तो यह power vx multiplication में m into log p, यह vx into log of ux, log of ux multiplication of okay. Now derivative with respect to x both side, log y derivative of with respect to y 1 upon y, but we want a derivative with respect to x, so therefore log y 1 upon y into dy by dx. Here product rule applying, multiplication rule, gunakar no niyam laga rahi hai, pehle wale bhi first and second, first as it is d by dx of log of ux plus now second term u as you teach biju pad emno emaj log of ux into derivative of vx divide by dx we want, divide by dx equal to y into 1 upon yy, y means u of x raised to v of x into bracket y x raised to vx, v of x log of ux derivative 1 upon u of x, derivative of log x is 1 upon x. Here x is ux, therefore derivative of ux is u dash x, so u dash x means du by dx of x, plus log of ux into derivative of vx with respect to x means v dash x, bracket finish. Now derivative ka kaam finish ho gaya, ab isme simplification karna padega. So this type of example means base and power both side x term function of x terms, then taking first log both side and then derivative of. જ્યારે આધાર અને ઘાતમાં x વાળા પદ હોય ત્યારે પહેલા બંને બાજુ log લેવાનો પછી વિકલન કરવાનું. આ સિવાય બીજી કોઈ મેથડ નથી આ ટાઈપના એક્ઝામ્પલમાં. This type of example, no more method, only one method, taking log both side and then derivative.
exercise 5.5. Differentiate the functions given in exercise 1 to 11 with respect to x. સ્વાધ્યાયના 1 થી 11 દાખલાઓમાં નીચે આપેલા વિધેયોનું x ને જ અપેક્ષ વિકલન કરવાનું છે. ફર્સ્ટ એન્ડ સેકન્ડ નોટ આઈએમપી. ફર્સ્ટ સેકન્ડ ટાઈપ એક્ઝામ્પલ, ફર્સ્ટ એન્ડ સેકન્ડ. ફર્સ્ટ फॉर प्रैक्टिस के लिए एग्जाम्पल सोल्व करते हैं, बाकी आईएमपी नहीं है. पहले दाखलो प्रैक्टिस माटे गणिए छे, बाकी कई महत्व नहीं. फर्स्ट एंड सेकंड बोथ नॉट आईएमपी, फॉर ओनली प्रैक्टिस. वाई इक्वल टू कोस एक्स इंटू कोस टू एक्स इंटू कोस थ्री एक्स. कोस एक्स इंटू कोस टू एक्स इंटू कोस थ्री एक्स. टेकिंग लॉग बोथ साइड, लॉग वाई इक्वल टू log of cos x plus log of cos 2x plus log of cos 3x. now derivative with respect to x both side. હવે બંને બાજુ x વિશે વિકલન કરતા, 1 upon y dy upon dx equal to log x 1 upon x, but here x cos x, so 1 upon cos x into d by dx of cos x प्लस 1 अपॉन cos 2x log cos 2x 1 अपॉन cos 2x इनटू d / dx ऑफ cos 2x. सिमिलरली थर्ड टाइप, 1 अपॉन cos 3x इनटू d / dx ऑफ cos 3x. 1 अपॉन y इनटू d / dx इक्वल टू d / dx ऑफ cos x इज माइनस sin x, माइनस sin x अपॉन cos x प्लस d by dx of cos x is minus sin 2x. Derivative of cos x minus sin x. Derivative of cos x minus sin x. Cos x to vikalan minus sin x. But here cos 2x, here 2x. Therefore derivative of 2x. Derivative of into derivative of 2x. Here cos 2x to minus sin 2x and x number 2x. So 2x to vikalan 2. अपॉन कोस 2x. सिमिलरली हियर डेरिवेटिव 1 अपॉन कोस 3x इनटू डेरिवेटिव ऑफ कोस 3x इज माइनस sin 3x इनटू डेरिवेटिव 3x इज 3. नाउ dy अपॉन dx इक्वल टू y इनटू y मींस cos x cos 2x cos 3x इनटू माइनस 10x माइनस 210 2x माइनस 310 3x माइनस साइन कॉमन, माइनस साइन कॉमन. Second, y equal to under root x minus 1 into x minus 2 upon x minus 3 into x minus 4 into x minus 5. Here, under root મલ્ટીપ્લિકેશન અપોન ડિનોમિનેટર મોર ધેન ટુ ટર્મ્સ ઓફ x. અહીંયા x વાળા પદ ગુણાકાર ભાગાકારમાં 2 કે 3 થી વધારે છે, માટે બંને બાજુ લોગ લેતા, ટેકિંગ લોગ બોથ સાઇડ, લોગ y ઇક્વલ ટુ લોગ x લોગ p રેસ ટુ m. મલ્ટીપ્લિકેશન મેં એમાં જાતા હે લોગ ઓફ p. તૈયાર રેસ ટુ બના, રેસ ટુ બના, અંડર રૂટ મીન રેસ ટુ બના, 1 up into
वन ऑफ मल्टीप्लीकेशन आ गया इन टू लॉग ऑफ एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू अपॉन एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस फोर एक्स माइनस फाइव. तो फर्स्ट टर्म लॉग एक्स माइनस वन मल्टीप्लीकेशन मीन्स प्लस लॉग ऑफ एक्स माइनस टू अपॉन माइनस लॉग ऑफ एक्स माइनस थ्री अपॉन माइनस लॉग एक्स माइनस थ्री माइनस लॉग एक्स माइनस फोर माइनस लॉग एक्स माइनस फाइव ब्रैकेट फिनिश्ड. Now derivative with respect to x both side of 1 upon y dy by dx equal to 1 half into derivative of log x minus 1 is 1 upon x minus 1 into derivative of x minus 1 is 1 log of x 1 upon x but here x is now x minus 1 x number x minus 1 chet tenu gunakar ma vikalan x minus 1 nu 1 at thai. Similarly here 1 upon x minus 2 minus माइनस वन अपॉन एक्स माइनस थ्री माइनस वन अपॉन एक्स माइनस फोर माइनस वन अपॉन एक्स माइनस फाइव फिनिश डेरिवेटिव. नाउ डेरिवेटिव फिनिश हियर वन अपॉन वाई मीन्स वाई बाई टू वाई मीन्स अंडर रूट एक्स माइनस वन एक्स माइनस टू अपॉन एक्स माइनस थ्री एक्स माइनस फोर एक्स माइनस फाइव एंड फिनिश्ड. वन एंड टू एग्जाम्पल इम्पोर्टेंट नहीं है. एग्जाम्पल नंबर थ्री लॉग एक्स रेस्ट टू कोस एक्स लॉग एक्स रेस्ट टू कोस एक्स लॉग एक्स रेस्ट टू कोस एक्स सपोज वाई इक्वल टू लेट वाई इक्वल टू लॉग एक्स रेस्ट टू कोस एक्स धारो के वाई बराबर छे देन डिफरेंस इन विथ रिस्पेक्ट टू एक्स एक्स से विकलन करवानू छे तो डीवाई बाय डीएक्स शोधवानू छे मींस फाइंड द डीवाई बाय डीएक्स वाई इक्वल टू लॉग एक्स रेस टू कोस एक्स. नाउ आवर क्वेश्चन फाइंड डीवाई बाय डीएक्स हियर एक्स टर्म बेस एंड पावर बोथ साइड एक्सपोनेंशियल फॉर्म टू रेस टू एक्स बट हियर बेस एंड पावर बोथ साइड एक्स टर्म आधार ने घात में एक सोरा पद छे माटे लॉग लेवो पड़े आना सिवाय बीजी कोई मेथड नहीं. नो सेकंड मेथड ओनली फॉर टेकिंग लॉग एंड देन डेरिवेटिव ओनली वन मेथड लॉग वाई इक्वल टू कोस एक्स इनटू लॉग ऑफ लॉग एक्स पावर मल्टीप्लीकेशन में घात गुणाकार में અને ઇન્ટુ લોગ ઓફ લોગ એક્સ. નાઉ ડેરિવેટિવ વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ એક્સ બોથ સાઇડ લેફ્ટ હેન્ડ સાઇડ 1 અપોન y ડિવાઇડ બાય dx ઇક્વલ ટુ રાઇટ હેન્ડ સાઇડ પ્રોડક્ટ રૂલ ઓફ ડેરિવેટિવ કે અહીંયા હવે ગુણાકારનો નિયમ પહેલો બીજો ફર્સ્ટ સેકન્ડ ફર્સ્ટ ઇઝ cos x એન્ડ સેકન્ડ ઇઝ લોગ ઓફ લોગ x. First, as it is into dy dx of log of log x plus now second as it is log of log x into dy dx of cos x 1 upon y divided by dx equal to cos x d by dx of log x. If log x, then derivative 1 upon x. Here log of x, this bracket ko x dekho. Log of log x, isko x dekho. Therefore log x. But x is here log x. 1 upon log x into d by dx of log x. Into d by dx of log x. If log x, then 1 upon x. But here x is log x. Therefore, derivative of log x multiplication by plus log of log x into d by dx of cos x is minus sin x. Cos x to be equal to minus sin x.
dy by dx equal to y 1 upon yy into bracket cos x derivative of log x is 1 upon x means cos x upon x log x. Cos x log derivative log x is 1 upon x, therefore 1 upon x log x minus sign common, minus sign आगे sin x into log of log x bracket finished. Now y dy by dx equal to y, y means log x raised to cos x into bracket AGT bracket AGT fourth y equal to x raised to x minus 2 raised to sin x. Last time हमने देखा था d by dx of a raised to x equal to a raised to x into log a. Derivative of a raised to x is a raised to x into log a raised to x nu x vishe vikalan a raised to x guniya log a where a greater than 1 where a greater than 1 formula here plus minus are two terms. The first term is numerator denominator both side x another function here base and power by x terms. Here power में x term plus minus में ऐसा होता है the first से u and second से v. पहला ने u कहिए और बीजा ने v कहिए. हमें बनने u नो विकलन x से du by dx बढ़वानो v नो विकलन dv by dx बढ़वानो पची बनने ये मुक्की दवाना du by dx dv by dx से first u x rest to x and v 2 rest to sin x first find du by dx and second find dv by dx. Now minus mem du by dx minus dv by dx कर देना answer. Means here y equal to x raised to x is u and minus 2 raised to sin x is v. So u minus v. Therefore implies that dy by dx means derivative with respect to x both side. Dy by dx equal to du by dx minus dv by dx. So, our question now find dy by dx. So dy by dx means dy by dx equal to du by dx minus dv by dx. Therefore, हम first find करेंगे du by dx and second find करेंगे dv by dx and dv by dx minus dv by dx कर देंगे answer first number. The first u equal to x raised to x. Du by dx find करने का है. Therefore, derivative with respect to x here, but x terms power and base both side. Therefore, taking log, x on a pad aadhar ne ghat ma chhe, mate banne baju log levanu vikalan karta pehla. Log u barabar x guniya log x. Power multiplication ma gayi ghat guna karma x into log x. Now derivative with respect to x. Log u 1 upon u, log derivative of log u with respect to x. Here derivative of log u 1 upon u with respect to u. What? We want derivative with respect to x. Therefore derivative of log u is 1 upon u into du by dx. Into du by dx. जैसे y term में into dy by dx करते थे. जैसे u है यहाँ तो into du by dx. Why? The derivative with respect to x we want. यहाँ पर x विषय विकलन જોઈએ છે
log u નું વિકલન 1 upon u તો u વિશે વિકલન થયું, આપણે u વિશે વિકલન નથી જોતું, આપણે x વિશે વિકલન જોઈએ છે, માટે ગુણાકારમાં du by dx રાઈટ હેન્ડ સાઈડ ગુણાકારનો નિયમ x / log x પ્રોડક્ટ રૂલ એપ્લાયિંગ ફર્સ્ટ x સેકન્ડ log x ફર્સ્ટ સાઈડ ઇઝ ઇટ ડિવાઇડ dx ઓફ log x પ્લસ સેકન્ડ log x એઝ ઇટ ઇઝ ઇનટુ ડિવાઇડ dx ઓફ x therefore du by dx equal to u multiplication aa jayega u means x raised to x u into here log x derivative of log x divide x of log x 1 upon x x 1 upon x 1 ho gaya divide x of log x is 1 upon x x cut 1 plus log x plus log x divide x of x 1 into log x only u means x raised to x in short d by dx of x raised to x equal to x raised to x into 1 plus log x so d by dx of x raised to x u here d x raised to x therefore d by dx of x raised to x equal to x raised to x into 1 plus log x so बोर्ड में तीन चार बार ये क्वेश्चन एमसीक्यू में आया है d by dx of x raised to x equal to blank बोर्ड ની પરીક્ષામાં ત્રણ ચાર વખત આ પ્રશ્ન પૂછાયેલો છે એમસીક્યુ માં કે d by dx d by dx of x raised to x equal to ખાલી જગ્યા x raised to x into 1 plus log x so d by dx of x raised to x is x raised to x into 1 plus x here d by dx of a raised to x is a raised to x into log a d by dx of x raised to n is n x raised to n minus 1 यहाँ x with derivative with respect to x x only base में है power में any real number n here d by dx of a raised to x तो only power में x है here only base में x था here only power में x था here both side x base and power ये दोनों formula है और ये example है बट डायरेक्ट याद रखने का कि d by dx of x raised to x equal to x raised to x into 1 plus log x okay the first du by dx finished now v equal to 2 raised to sin x so इसमें log नहीं लेना पड़ेगा both side why 2 raised to sin x not here base and power both side x here base only to not x not here this type of example a raised to x where a greater than 1 here a greater than 1 है a raised to x here 2 raised to sin x here base में x term नहीं है only power में x term है एक numerator and denominator both here if base and power में x term होती तो log लेना पड़ता यहां पावर में साइन एक्स छे आधार में एक्स वाळू पद नथी माटे लोग लेवानो नथी आ फॉर्म्युला उपयोग करवानो छे हियर v equal to 2 raised to sin x नाउ डेरिवेटिव ऑफ 2 raised to sin x दिस फॉर्म्युला इज a raised to x हियर a equal to 2 हियर a equal to 2 एंड x sin x तो डायरेक्ट डेरिवेटिव है लॉग लेने का नहीं है भाई तो बेस में एक्स टर्म नहीं है रियल नंबर है पॉजिटिव रियल नंबर ए ग्रेटर देन 1 टाइप जो dv / dx इक्वल टू 2 रेस्ट टू sin x a रेस्ट टू x डिवाइडेड बाय a रेस्ट टू x ये 2 रेस्ट टू sin x तो 2 रेस्ट टू sin x इनटू log 2 हियर a इक्वल टू 2 बट इनटू डेरिवेटिव ऑफ into derivative of sin x why here x the derivative of x is 1 therefore 1 hum multiplication mein nahi likhte hai ahiya x nu vikalan 1 thai gunakar ma hoy che x nu vikalan par 1 thai par gunakar ma tatas hoy na nahi lagta par ahiya to
टू रेस्ट टू साइन एक्स, एक्स नहीं साइन एक्स छे तो साइन एक्स नो डेरिवेटिव हवे वन नहीं था एटले डी बाई डी एक्स ऑफ साइन एक्स, ये डेरिवेटिव साइन एक्स मल्टीप्लिकेशन में लेना पड़ेगा। नाउ सिंप्लीफिकेशन, देयरफॉर डीवी बाई डी एक्स इक्वल टू टू रेस्ट टू साइन एक्स लॉग टू आगे ले लिया, टू रेस्ट टू साइन एक्स इंटू टू रेस्ट टू साइन एक्स इंटू डी बाई डी एक्स ऑफ साइन एक्स इज डी बाई डी एक्स ऑफ साइन एक्स इज कोस एक्स। सेकंड नंबर, अब फर्स्ट नंबर था तो ये सेकंड डी यू बाई डी एक्स वाला, और ये थर्ड, तो फ्रॉम वन टू एंड थ्री मीन्स पुटिंग द वैल्यू ऑफ टू एंड थ्री इन वन, अवर क्वेश्चन इज डीवाई बाई डी एक्स, डीवाई बाई डी एक्स मीन्स डी यू बाई डी एक्स माइनस डीवी बाई डी एक्स, डी यू बाई डी एक्स इज सेकंड नंबर, एक्स रेस टू एक्स इंटू वन प्लस लॉग एक्स माइनस डीवी बाई डी एक्स, डीवी बाई डी एक्स इज लॉग टू इंटू टू रेस टू लॉग टू इंटू टू रेस टू साइन एक्स, लॉग टू इंटू टू रेस टू साइन एक्स इंटू कोस एक्स। फिनिश्ड। एग्जाम्पल का आंसर थोड़ा बड़ा होगा, डोंट वरी अबाउट इट। आ स्वाध्याय दाखलाओमां क्वेश्चन करता आंसर मोटा हशे। एक्सरसाइज 5.5 का एग्जाम्पल का आंसर की साइज बड़ी होगी। फिफ्थ, वाई इक्वल टू एक्स माइनस एक्स प्लस थ्री स्क्वेयर, एक्स प्लस थ्री स्क्वेयर इंटू एक्स प्लस फोर रेस टू थ्री इंटू एक्स प्लस फाइव रेस टू फोर। यार मल्टीप्लीकेशन में मोर देन टू टर्म्स, मोर देन टू टर्म्स देन टेकिंग लॉग बोथ साइड, फर्स्ट टेकिंग लॉग बोथ साइड एंड देन डेरिवेटिव। अहीं गुणाकार में बे थी वधारे पद छे माटे बन्ने बाजु लॉग लईने पछी विकलन करवानुं। एम थ्री टर्म्स इफ यू हैव थ्री टर्म्स, सपोज एफ एक्स जी एक्स एंड एच एक्स, थ्री टर्म्स मल्टीप्लीकेशन में एक्स थ्री टर्म एफ एक्स जी एक्स एच एक्स, देन डेरिवेटिव ऑफ थ्री टर्म मल्टीप्लीकेशन में होता तो गुणाकार में त्रण पद होय एक्स वाला तो विकलन नो नियम पहला बे अचल फर्स्ट एंड सेकंड एज इट इज, यार फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड थ्री टर्म्स मल्टीप्लीकेशन में तो फर्स्ट सेकंड एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ थर्ड टर्म एच डैश एक्स प्लस नाउ सेकंड एंड थर्ड एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट टर्म मीन्स एफ डैश एक्स प्लस नाउ फर्स्ट एंड थर्ड एज इट इज मीन्स एफ एक्स इंटू एच एक्स नाउ डेरिवेटिव ऑफ सेकंड टर्म जी डैश एक्स। ये भी मल्टीप्लीकेशन थ्री टर्म्स के लिए रूल्स है, डेरिवेटिव का रूल्स थ्री टर्म्स एक्स मल्टीप्लीकेशन में एफ एक्स इंटू जी एक्स डी एफ एक्स इंटू जी एक्स डी एच एक्स, इस फॉर्मूला का यूज करके हम सोल्व कर सकते हैं बट नहीं करेंगे, ये आपके जानकारी के लिए कभी कभी उपयोग करना आप चाहो तो। हियर टेकिंग लॉग बोथ साइड ऑफ लॉग ऑफ तो फर्स्ट लॉग ऑफ एक्स प्लस थ्री स्क्वेयर, लॉग ऑफ एक्स प्लस थ्री स्क्वेयर टू मल्टीप्लीकेशन में पावर मल्टीप्लीकेशन में प्लस थ्री लॉग एक्स प्लस फोर मल्टीप्लीकेशन प्लस फोर लॉग एक्स प्लस फाइव नाउ डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स बोथ साइड वन अपॉन वाई डिवाइड बाई डी एक्स, टू अपॉन एक्स प्लस थ्री डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स प्लस थ्री वन अपॉन एक्स प्लस थ्री इंटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स प्लस थ्री वन, वन मल्टीप्लीकेशन नहीं लिखते हम, प्लस थ्री अपॉन एक्स प्लस फोर इंटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स प्लस फोर इज वन
Similarly, 4 upon x plus 5, derivative finished. Now, dy by dx equal to y, y means this term complete here, into bracket y, into bracket as it is, answer, not IMP question. Example number 6. Y equal to x plus 1 upon x raised to x. X plus 1 upon x raised to x plus x raised to 1 plus 1 upon x. X raised to 1 plus 1 upon x. Here two terms plus me. Therefore u and v, taking u equal to first x plus 1 upon x rest to x, and v equal to x rest to 1 plus 1 upon x. Now our question, y equal to u plus v form. We want dy by dx. અહીંયા આપણે dy by dx શોધવાનું છે. પહેલો આપણે u કહીએ છીએ, બીજું v કહીએ છીએ, એટલે હવે y બરાબર u plus v થયું, એટલે આપણે dy by dx શોધવું છે. તો dy by dx equal to du by dx plus dv by dx. First number. First of all, we find du by dx and second dv by dx. करेंगे और बाद में दोनों का प्लस सम कर देंगे, dy by dx हो जाएगा. पहला du by dx होती जो, પછી dv by dx होती जो, અને પછી બંને ને સરવાળામાં મૂકી દીશું એક નંબર માં, એટલે dy by dx થઈ જશે. તો ફર્સ્ટ u equal to x plus 1 upon x rest to x का डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू x बॉक्स. इसका u equal to x plus 1 upon x rest to x. We want du by dx derivative with respect to x. અહીં આપણે x વિશે વિકલન કરવું છે, તો x વાળા પદ ઘાત અને આધારમાં કઈ જગ્યાએ છે. We want derivative with respect to x here. X term both side base and power में. Therefore first taking log. Log લેવો પડે બંને બાજુ. ઘાત ગુણાકારમાં power multiplication માં આગળ log of x plus 1 upon x. X into log of x plus 1 upon x. Now derivative with respect to x both side. Derivative of log u. 1 upon u. We want to derivative with respect to x. X ને સાપેક્ષ વિકલન કરવાનું છે. તો ગુણાકારમાં du by dx. Derivative of log u. 1 upon u into du by dx. Right hand side product rule apply કરેંગે. જમણી બાજુ હવે ગુણાકારનો નિયમ લગાડીએ. પહેલો અભી જો ફર્સ્ટ સેકન્ડ એપ્લાઈંગ પ્રોડક્ટ રૂલ ઓફ ડેરિવેટિવ. ફર્સ્ટ એઝ ઇટ ઇઝ ડેરિવેટિવ ઓફ સેકન્ડ ટર્મ ડિવાઈડ dx ઓફ log ઓફ x plus 1 upon x plus log ઓફ x plus 1 upon x સેકન્ડ ટર્મ એઝ ઇટ ઇઝ ઇનટુ ડિવાઈડ dx ઓફ ફર્સ્ટ ટર્મ. ફર્સ્ટ ટર્મ ઇઝ x, ડિવાઈડ dx ઓફ x. Now, du by dx equal to u into bracket x. Here, d by dx of log of x plus 1 upon x. Log of x plus 1 upon x. So, if log x, then 1 upon x. Here, 1 upon x plus 1 upon x. Into d by dx of x plus 1 upon x. इसका डेरिवेटिव log of x plus 1 upon x log x 1 upon x डेरिवेटिव. बट हियर x इज नाउ x plus 1 upon x. देयरफॉर 1 upon x plus 1 upon x into d by dx of x plus 1 upon x. हियर x के बदले x plus 1 upon x है. इसका डेरिवेटिव log मल्टीप्लिकेशन में लेना पड़ेगा.
x ના બદલે x + 1 upon x છે તો તેનું વિકલન ગુણાકારમાં પ્લસ log x + 1 upon x / dx of x / dx of x 1 bracket finished u x + 1 upon x / x x + 1 upon x rest to x into bracket of we are taking LCM LCM करते हैं x upon x square plus 1 x square plus 1 और LCM numerator में यहाँ छेद में x लसा ली दो हो तो छेद लसा अंश में आवी जैसे x square upon x square plus 1 into now divide dx of x plus 1 upon x derivative of x is 1 derivative of 1 upon x is minus 1 upon x square derivative of 1 upon x is minus 1 upon x square yaad rakhna direct divide dx of 1 upon x means divide dx of x raised to minus 1 1 upon x x raised to minus 1 now applying x raised to n formula હવે આપણે x રેસ્ટ n નો ઉપયોગ કરીએ વિકલન નો n = -1 યાર સો -1 ઇન્ટુ x રેસ્ટ ટુ -1 - 1 - 2 ધેરફોર -1 upon x સ્ક્વેર x રેસ્ટ ટુ -2 મીન્સ 1 upon x સ્ક્વેર -1 upon x સ્ક્વેર ડિવાઇડ dx ઓફ 1 upon x ઇઝ -1 upon x સ્ક્વેર ડિવાઇડ dx ઓફ 1 upon x ડિવાઇડ dx ઓફ 1 upon x ઇઝ -1 upon x સ્ક્વેર ડાયરેક્ટ યાદ રાખને કા बार बार यूज करना पड़ेगा इसका डिवाइड एक्स अपॉन अपॉन एक्स वन अपॉन एक्स नो विकलन एक्स विषय माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर डेरिवेटिव ऑफ वन अपॉन एक्स विथ रिस्पेक्ट टू एक्स इज माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर हियर डेरिवेटिव एक्स इज वन डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स इज माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस लॉग ऑफ एक्स प्लस वन अपॉन एक्स हियर एलसीएम एक्स स्क्वायर करेगा यार एलसीएम एक्स स्क्वायर लेते हैं एक्स स्क्वायर एलसीएम करते हैं इसमें फिनिश कर देता हूं एक्स स्क्वायर एलसीएम एक्स स्क्वायर माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर कट एक्स स्क्वायर कैंसिल नाउ डीयू बाई डी एक्स इक्वल टू एक्स प्लस वन अपॉन एक्स रेस्ट टू एक्स इंटू ब्रैकेट एक्स स्क्वायर कैंसिल एक्स स्क्वायर माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर प्लस वन एग्जाम्पल की साइज बड़ी है और हमारा बोर्ड छोटा है इसलिए थोड़ा एडजस्ट करना पड़ेगा तो डीयू बाई डी एक्स इक्वल टू डीयू बाई डी एक्स इक्वल टू एक्स प्लस वन अपॉन एक्स रेस्ट टू एक्स इंटू ब्रैकेट एक्स स्क्वायर कैंसल x square minus 1 upon x square plus 1 plus log of x plus 1 upon x x plus 1 upon x first number second number du by dx finished now dv by dx now dv by dx example continuous hai board साइज छोटी और एग्जाम्पल की साइज बड़ी है इसलिए थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा नाउ v इक्वल टू x रेस्ट टू 1 प्लस 1 अपॉन x नाउ वी वांट dv बाय dx मींस डेरिवेटिव ऑफ v विथ रिस्पेक्ट टू x અહીંયા હવે આપણે dv બાય dx જોઈએ છે x વિશે વિકલન કરવાનું છે x વાળા પદ ઘાત ના આધારમાં બંને જગ્યાએ છે માટે લોગ લેવો પડે હિયર x ટર્મ્સ ઓફ બેઝ એન્ડ પાવર બોથ સાઇડ ધેરફોર ટેકિંગ લોગ બોથ સાઇડ લોગ v ઇક્વલ ટુ પાવર 1 + 1 upon x મલ્ટીપ્લિકેશન માં આ ગઈ ઇનટુ લોગ x નાઉ ડેરિવેટિવ વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ x derivative with respect to x derivative of log v is 1 upon v
इंटू डीवी बाई डी एक्स इक्वल टू राइट हैंड साइड अप्लाइंग प्रोडक्ट रूल ऑफ फर्स्ट सेकंड गुणाकार नियम पहलू बीजू फर्स्ट एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ सेकंड टर्म लॉग एक्स वन अपॉन एक्स प्लस नाउ सेकंड टर्म लॉग एक्स एज इट इज डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट वन जीरो डेरिवेटिव ऑफ वन अपॉन एक्स इज माइनस वन अपॉन एक्स हम अभी बात मैंने की डेरिवेटिव ऑफ वन अपॉन एक्स इज माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर डेरिवेटिव ऑफ वन अपॉन एक्स इज माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर डी बाई डी एक्स ऑफ वन अपॉन एक्स इक्वल टू माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर डी बाई डी एक्स ऑफ वन अपॉन एक्स वन अपॉन एक्स डेरिवेटिव माइनस वन अपॉन एक्स स्क्वायर देयरफॉर डीवी बाई डी एक्स इक्वल टू हियर एलसीएम एक्स प्लस वन अपॉन एक्स स्क्वायर वन अपॉन वी एक्स प्लस वन एलसीएम एक्स कर दिया माइनस लॉग एक्स अपॉन एक्स स्क्वायर नाउ डीवी बाई डी एक्स डीवी बाई डी एक्स इक्वल टू वी मल्टीप्लीकेशन में वी मीन्स वन अपॉन एक्स एक्स रेस टू वन प्लस वन अपॉन एक्स वी इंटू एक्स स्क्वायर कॉमन रहेगा अपॉन में छेद में एक्स स्क्वायर सामान्य तो नाउ ब्रैकेट इनटू ब्रैकेट एक्स प्लस वन माइनस लॉग एक्स माइनस लॉग एक्स थर्ड नंबर तो फ्रॉम वन टू एंड थ्री मीन्स डीवाई बाई डी एक्स इक्वल टू डी यू बाई डी एक्स सेकेंड नंबर प्लस डीवी बाई डी एक्स थर्ड नंबर ये सेकंड नंबर लिखने का ऐसा नहीं लिखने का आंसर डीवाई बाई डी एक्स इक्वल टू सेकंड नंबर यह कॉपी पेस्ट कर देना आखा पूरा पूरा कॉपी पेस्ट कर देना और थर्ड नंबर कॉपी पेस्ट कर देना आंसर थोड़ा आंसर की साइज बड़ी होगी जवाबो स्वरूप मोटू छे एग्जाम्पल नंबर सिक्स एग्जाम्पल नंबर सेवन वाई इक्वल टू लॉग एक्स रेस टू एक्स प्लस एक्स रेस टू लॉग एक्स अगेन टू टर्म्स प्लस में तो यू एंड वी टाइप एग्जाम्पल फर्स्ट taking u equal to log x raised to x and v equal to x raised to log x therefore y equal to u plus v hoga now our question is find dy by dx means derivative with respect to x both side here dy by dx equal to du by dx plus dv by dx again first number the first find du by dx second dv by dx and but or banne ka plus kar denge du by dx plus dv by dx so first u equal to log x rest to x here log x rest to x we want derivative with respect to x of u અહીંયા બંને બાજુ એક્સ વિશે વિકલન કરવાનું છે તો એક્સ વાળા પર ઘાત અને આધારમાં બંને જગ્યાએ છે માટે લોગ લેવો પડે હિયર બેઝ એક્સ ટર્મ એન્ડ પાવર એક્સ ટર્મ ધેરફોર ટેકિંગ અ લોગ ફર્સ્ટ લોગ યુ ઇક્વલ ટુ એક્સ ઇન્ટુ લોગ ઓફ લોગ એક્સ
इंटू लॉग ऑफ लॉग एक्स नाउ डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स डीयू बाई डी एक्स वन अपॉन यू डीयू बाई डी एक्स डेरिवेटिव ऑफ लॉग यू विथ रिस्पेक्ट टू एक्स वन अपॉन यू इंटू डीयू बाई डी एक्स राइट हैंड साइड फर्स्ट एंड सेकंड प्रोडक्ट गुणाकार नो नियम पहलू अने बीजू फर्स्ट एज इट इज एक्स डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स लॉग ऑफ लॉग एक्स का डेरिवेटिव शायद आगे आया था लॉग एक्स रेस टू एक्स प्लस नाउ सेकंड टर्म लॉग ऑफ लॉग एक्स एज इट इज बीजू पद एम नो एम आज अने डी बाई डी एक्स ऑफ एक्स डेरिवेटिव फर्स्ट टर्म नाउ वन अपॉन यू डी यू बाई डी एक्स इक्वल टू एक्स नाउ डेरिवेटिव ऑफ लॉग ऑफ लॉग एक्स अने लॉग एक्स ने एक्स जुओ लॉग एक्स को एक्स देखो ये लॉग ऑफ लॉग एक्स इज ब्रैकेट वाला लॉग एक्स को एक्स देखो तो लॉग एक्स होगा लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स बट हियर एक्स इज लॉग एक्स देयरफॉर डेरिवेटिव लॉग एक्स इज वन अपॉन एक्स बट एक्स इज लॉग एक्स देयरफॉर इन टू डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स इसको एक्स देखने का बोला था तो डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स को एक्स देखो तो लॉग एक्स हुआ लॉग एक्स का डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स बट एक्स इज लॉग एक्स देयरफॉर डेरिवेटिव ऑफ लॉग एक्स इन टू अदर एक्स होता तो लॉग एक्स ये तो एक्स नहीं है लॉग एक्स है अदर अब जो एक्स होता तो डेरिवेटिव वन हो जाता बट एक्स नहीं है यार लॉग एक्स है जो लॉग एक्स ने एक्स जुओ तो लॉग एक्स वन अपॉन एक्स बट एक्स इज लॉग एक्स इन टू डी बाई डी एक्स ऑफ लॉग एक्स प्लस लॉग ऑफ लॉग एक्स डेरिवेटिव एक्स विथ रिस्पेक्ट इज वन देयरफॉर डी यू बाई डी एक्स इक्वल टू यू यू मीन्स लॉग एक्स रेस टू एक्स लॉग एक्स रेस टू एक्स यू इक्वल टू इन टू ब्रेकेट यू मल्टीप्लीकेशन विथ दिस साइड नाउ डेरिविटी ऑफ लॉग एक्स इज वन अपॉन एक्स लॉग एक्स नु विकलन वन अपॉन एक्स तो एक्स एक्स कैंसल ओनली रिमेनिंग वन अपॉन लॉग एक्स प्लस लॉग ऑफ लॉग एक्स प्लस लॉग ऑफ लॉग एक्स सेकंड नंबर डी बाई डी एक्स फिनिश हुआ नाउ डी बाई डी एक्स फाइंड करते हैं हियर वी इक्वल टू एक्स रेस टू लॉग एक्स टेकिंग लॉग बोथ साइड वाई एक्स टर्म्स बेस एंड पावर बोथ साइड हमें बनने बाजू एक्स विषय विकलन करता है पहला लॉग लेवो पड़े केम तो आधार ने घात में एक्स बराबर है तो टेकिंग लॉग बोथ साइड लॉग वी इक्वल टू लॉग ऑफ लॉग एक्स लॉग ऑफ लॉग एक्स मल्टीप्लीकेशन में आ गया लॉग एक्स मल्टीप्लीकेशन में आ गया लॉग एक्स मल्टीप्लीकेशन में आ गया इंटू लॉग एक्स इंटू लॉग एक्स टेकिंग लॉग बोथ साइड लॉग एक्स मल्टीप्लीकेशन में आ गया और इसका लॉग एक्स का लॉग लॉग एक्स इंटू लॉग एक्स नाउ डेरिवेटिव विथ रिस्पेक्ट टू एक्स तो डेरिवेटिव ऑफ लॉग वी इज वन अपॉन वी इंटू डीवी बाई डी एक्स ये प्रोडक्ट रूल अप्लाई करेंगे फर्स्ट एंड सेकंड बोथ आर सेम अहीं गुणाकार नो नियम लगाड़ी छू पेलू बीजू सरखू छे फर्स्ट एज इट इज सेकंड डेरिवेटिव वन अपॉन एक्स नाउ डेरिवेटिव ऑफ फर्स्ट एज इट इज डेरिवेटिव सेकंड टर्म प्लस सेकंड टर्म एज इट इज डेरिवेटिव फर्स्ट टर्म बोथ आर सेम देयर आर टू टाइम्स नाउ डीवी बाय डीएक्स इक्वल टू वी अपॉन में वी है लेफ्ट हैंड साइड दैट इज मल्टीप्लिकेशन में हो जाएगा तो वी मींस एक्स रेस्ट टू लॉग एक्स इनटू ब्रैकेट टू लॉग एक्स अपॉन एक्स टू लॉग एक्स अपॉन एक्स थर्ड नंबर फ्रॉम वन टू एंड थ्री मींस डीवाई बाई डी एक्स इक्वल टू
du by dx plus dv by dx. Du by dx is the second number plus dv by dx third number. आगे भी दक बोला था ऐसे मेरे जैसा नहीं लिखने का. सेकंड नंबर यहाँ कंप्लीट यहाँ लिखना पड़ेगा प्लस थर्ड नंबर यहाँ कंप्लीट लिखना पड़ेगा. फाइनल आंसर होगा. यहाँ टेक्स्ट बुक का आंसर में थोड़ा ज्यादा सिंप्लीफिकेशन लिया है. सिंप्लीफिकेशन ज्यादा लिया है. यहाँ लॉग एक्स एलसीएम ले लिया है. लॉग एक्स एलसीएम लेते हैं तो ये सेकंड नंबर ऐसा हो जाएगा लॉग एक्स रेस्ट टू एक्स अपॉन लॉग एक्स मीन्स पावर माइनस वन. लॉग एक्स एलसीएम या लॉग एक्स बेस सेम अगर मैं बात माइनस होता है log x रेस्ट टू x अपॉन log x मीन्स log x रेस्ट टू x माइनस वन. ये एलसीएम log x कर दिया मीन्स वन प्लस. नाउ log x मल्टीप्लीकेशन में आ गया. log ऑफ log x इंटू log x इंटू log x. log x मल्टीप्लीकेशन ये आ गया. log ऑफ log x इंटू log x. log of log x into log x. log x LCM कर दिया तो log x rest x upon log x mean log x rest to x minus 1. एक power minus हो गई. ये second number है. और third number में भी ऐसा ही simplification लिया है. यार x upon में है तो upon में है तो upon में x है तो यहाँ log x minus 1 कर दिया. upon में x था ना जो log x upon x तो यार x rest to log x तो अपन में एक साथ और क्या कर दिया x रेस्ट टू log x माइनस वन. थर्ड नंबर नाउ सेकंड एंड थर्ड. टेक्स्ट बुक में थोड़ा सिंप्लीफिकेशन और किया है किया था. सेवन एग्जांपल थोड़ा एग्जांपल की साइज बड़ी है. पहले ही मैंने बोला है कि क्वेश्चन जो होगा इसका आंसर बहुत बड़ा होगा. रकम करता जवाब मोटो हो सही यहां. एट नंबर एग्जाम्पल नंबर एट. वाई इक्वल टू साइन एक्स रेस्ट टू एक्स प्लस साइन रूट एक्स प्लस साइन रूट एक्स. अगेन यू एंड वी साइन इनवर्स रूट एक्स. साइन इनवर्स रूट एक्स. साइन इनवर्स रूट एक्स. यू इक्वल टू साइन एक्स रेस्ट टू एक्स एंड वी इक्वल टू साइन इनवर्स रूट एक्स. यू का डेरिवेटिव एक्स विथ रिस्पेक्ट डीवी बाई डीएक्स. डीवी बाई डीएक्स फाइंड करेगा यू का. वी का डीवी बाई डीएक्स फाइंड करेगा. मीन्स टू एग्जाम्पल कोई बहुत प्लस कर देंगे. दो एग्जाम्पल ऐसा मान लेना और दोनों का एक डेरिवेटिव डिफाइन करके प्लस में रख देंगे. फर्स्ट यू सेकंड वी. फर्स्ट ऑफ ऑल फाइंड डी बाई डी एक्स. सेकंड फाइंड डी वी बाई डी एक्स. यहाँ बे दाखला है मानी लो बे दाखला है. एक आ दाखलो अलग है अनु एक्स से विकलन करवा है आनु विकलन करवा है पछी बने नो सरवाळो करी देसु विकलन नो एटले जवाब. तो पहला है फर्स्ट यू इक्वल टू साइन एक्स रेस्ट एक्स टेकिंग लॉग बोथ साइड वाई. तो के हियर बेज इन पावर बोथ साइड एक्स टर्म અહીં આધાર અને ઘાત x વાળો પદ છે માટે log લેવો પડે. પાવર મલ્ટીપ્લિકેશન માં ઘાત ગુણાકારમાં x ઇન્ટુ log ઓફ sin x. x ઇન્ટુ log ઓફ sin x. નાઉ ડેરિવેટિવ વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ x બોથ સાઇડ ઓફ. હવે બંને બાજુ x વિશે વિકલન કરતા 1 upon u ઇન્ટુ du / dx. ડેરિવેટિવ ઓફ log u વિથ રિસ્પેક્ટ ટુ x. With respect to x, therefore multiplication में du by dx होगा. Right hand side first and second x into log of sin x. Product rule apply करेंगे. गुणा करना नियम थी. पहलू x ने बीजू log sin x. First as it is divide dx of log x. Divide dx of log sin x. Divide dx of log sin x.
प्लस नाउ सेकंड एज इट इज log of sin x into d by dx of x. Now 1 upon u du by dx equal to derivative of log sin x of d by dx of log sin x of. याद रख लेना, बार बार यूज करना पड़ेगा. d by dx of log sin x is cot x of d by dx of log sin x of is cot x. log of sin x nu vikalan cot x thai che to kevi rite why log of sin x is bracket ko x dekho sin x ko ek dekho x dekhai dena pade log of x then 1 upon x here 1 upon x but x is sin x, therefore into derivative of sin x. Derivative of sin x is cos x. D by dx of sin x is cos x. Cos x upon sin x, cot x. D by dx of log of sin x equal to cot x. D by dx of log sin x equal to cot x. Direct याद रखने का, बार बार यूज करना पड़ेगा. हर बार मैं नहीं बोलूंगा कि log sin x 1 upon sin x into D by dx of sin x. Direct लिखूंगा, बार बार यूज करने का है. तो डेरिवेटिव ऑफ log sin x इज cot x. आगे भी मैंने बोला था, ये भी याद रख लेना, d by dx ऑफ 1 upon x, d by dx ऑफ 1 upon x डायरेक्ट ले गए माइनस 1 upon x square, माइनस 1 upon x square. d by dx ऑफ log ऑफ cos x, d by dx ऑफ log ऑफ cos x माइनस 10x, माइनस 10x. why d by dx ऑफ log of cos x 1 upon cos x into d by dx of cos x, d by dx of cos x is minus sin x, so minus sin x upon cos x minus 10x. ये याद रखने के लिए डायरेक्ट बार बार यूज करना पड़ता है, बार बार हम टाइम नहीं कोई इसमें लेंगे, डायरेक्ट बोल देंगे कि d by dx log cos x minus 10x, d by dx log sin x cot x. ये जो इंटीग्रेशन आएगा ना वहां इस ये फॉर्मूला यूज करेंगे हम. इंटीग्रेशन मींस एंटी डेरिवेटिव. यहां cot x का इंटीग्रेशन log of sin x होगा, एंटी डेरिवेटिव होगा. एंटी डेरिवेटिव मींस प्रतिविकलन, विकलन की विरुद्ध क्रिया, व्यस्त क्रिया. એટલે કે અહીંયા log sin x નું વિકલન cot x છે, તો cot x નું સંકલન log sin x થવાનું છે. એવી જ રીતે माइनस टेन एक्स नु संकलन लोग साइन कोस एक्स थवानुं छे. एटले के एंटी डेरिवेटिव इंटीग्रेशन जो आ इस डेरिवेटिव चैप्टर नंबर 5 है. चैप्टर नंबर 6 है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव. एंड देन पार्ट 2 में फर्स्ट चैप्टर आएगा, पार्ट 2 में फर्स्ट चैप्टर आएगा, 7 नंबर चैप्टर इंटीग्रेशन आएगा. मींस इंटीग्रेशन आपका जितना डेरिवेटिव पावरफुल होगा इतना इंटीग्रेशन इजी रहेगा, क्योंकि एंटी डेरिवेटिव इक्वल टू इंटीग्रेशन. तो डेरिवेटिव अच्छा होगा, बराबर होगा आपका, क्लियर होगा, तो एंटी डेरिवेटिव समझने में दिक्कत नहीं होगी. ओके, तो हियर 1 अपॉन यू डू बाय डीएक्स, एक्स इनटू log ऑफ sin x इज cot x, 1 अपॉन sin x इनटू cot x cos x प्लस log ऑफ sin x इनटू d बाय dx ऑफ x 1 हो गया. देयरफॉर du by dx equal to u, u means sin x rest to x into bracket x cot x plus log of sin x. So, first du by dx finished, second number. Now v equal to sin inverse root x. So, इसमें log नहीं लेना पड़ेगा, इसमें derivative करने के लिए log नहीं लेना पड़ेगा. आमा आपने लोग बनने बाजू नहीं लेवो पड़े. क्या हियर नॉट दिस टाइप ऑफ फंक्शन एफ एक्स रेस्ट टू जी एक्स मीन्स बेस में एक्स टर्म एंड पावर में एक्स टर्म, बोथ साइड एक्स टर्म. दिस टाइप हियर ओनली साइन इनवर्स रूट एक्स, नॉट एक्सपोनेंशियल फॉर्म, घातांकीय स्वरूप नहीं. घातांकीय स्वरूप में आधार ने घात में एक्स हो तो ज लोग लेवानो हो. અહીંયા તો નોટ એક્સપોનેન્શિયલ ફંક્શન ઘાતાંકીય વિધેય છે જ નહીં, ઘાતાંકીય વિધેય હોય ત્યાં જ લોગ લેવાનો.
एमआई घातांक की विधि में आधार ने घात में एक्स हो तो ज लोग लेवानो विकलन करता पहला हियर नॉट एक्सपोनेंशियल फंक्शन देयरफॉर नॉट टेकिंग लॉग बोथ साइड डायरेक्ट डेरिवेटिव टेकिंग डेरिवेटिव विद रिस्पेक्ट टू बोथ साइड डीवी बाय डीएक्स इक्वल टू डेरिवेटिव ऑफ साइन एक्स इज कॉस एक्स डेरिवेटिव ओ सॉरी साइन इनवर्स डेरिवेटिव ऑफ साइन इनवर्स एक्स इज डी बाय डीएक्स ऑफ कल हमने देखा था क्या डी बाय डीएक्स ऑफ ऑल इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस डेरिवेटिव हमने मैंने लिखी थी और आपको याद करने का कहा था कि याद रख लेना बधाज त्रिकोणमिति विधेयना विकलन की गई काले बात करी थी साइन इनवर्स एक्स क्रॉस इनवर्स एक्स टेन बबेनी पेर में था एक प्लस एक माइनस प्लस माइनस प्लस माइनस याद करो तो यार डी बाय डी एक्स ऑफ साइन इनवर्स एक्स रूल से अप्लाई करेंगे वन अपॉन अंडरवुड वन माइनस एक्स स्क्वायर डेरिवेटिव ऑफ साइन इनवर्स एक्स इज वन अपॉन अंडरवुड वन माइनस एक्स स्क्वायर बट हियर एक्स इज रूट एक्स अप्लाइंग साइन इनवर्स रूट एक्स इनटू डेरिवेटिव ऑफ एक्स विद रिस्पेक्ट एक्स होती है बट हम वन हो जाते हैं लिखता नहीं है हियर एक्स नहीं है हियर रूट एक्स है जो साइन इनवर्स एक्स नो विकलन वन अपॉन वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर छे अने गुणाकार में एक्स नो विकलन वन अपने लगता नहीं पर ये एक्स नहीं हवे एक्स ने बदले रूट एक्स है साइन इनवर्स रूट एक्स तो डेरिवेटिव ऑफ साइन इनवर्स एक्स ने रूल अप्लाई करेंगे वन अपॉन अंडरवुड वन माइनस एक्स स्क्वायर वन अपॉन अंडरवुड वन माइनस एक्स स्क्वायर एक्स इज हियर रूट एक्स रूट एक्स स्क्वायर इज एक्स ओके इंटू डी बाय डी एक्स ऑफ रूट एक्स into d by dx of x but here x is root x therefore d by dx of root x 1 upon under root 1 minus x into d by dx of root x x raised to 1 half d by dx of x raised to 1 half root x 1 half multiplication में आ गया और x raised to 1 half minus 1 means minus 1 half power means 1 upon 2 root x तो d by dx of root x d by dx of root x is 1 upon 2 root x d by dx of root x is 1 upon 2 root x इसको भी formula की तरह याद रखना पड़ेगा root x का भी derivative बार बार आएगा root x नु ऊपर विकलन बार बार वारंवार करवानो आवशे तो root x नु विकलन x विषय केटलो 1 upon 2 root x derivative of root x is 1 upon 2 root x का भी derivative आपको याद रखना पड़ेगा बार बार ये नहीं बात करूंगा कि x raised to 1 half root x therefore x raised to n rule apply किया n x raised to n minus 1 x raised to minus 1 half therefore upon में root x हो गया तो 1 upon 2 root x ऐसा बार बार नहीं बोलूंगा root x का derivative with respect to x is 1 upon 2 root x divide x of 1 upon x is minus 1 upon x square डिवाइड एक्स ऑफ लॉग साइन एक्स इज कोट एक्स डिवाइड एक्स ऑफ लॉग ऑफ कोस एक्स इज माइनस टेन एक्स बार बार ये यूज करना पड़ेगा तो इसको आप याद रखना ही पड़ेगा ये जो हमें लिखा है सब वो आपको बार बार याद करना पड़ेगा लिखना पड़ेगा तो बार बार लिखना पड़ेगा तो बार बार मैं इसका सॉल्यूशन नहीं दूंगा आपको डायरेक्ट याद रखना पड़ेगा डेरिवेटिव ऑफ रूट एक्स इज वन अपॉन रूट एक्स तो हियर डेरिवेटिव ऑफ रूट एक्स इज 1 upon 2 root x a third number our question dy by dx dy by dx equal to dy by dx equal to du by dx plus dv by dx y equal to u plus v form question y equal to u plus v therefore dy by dx du by dx plus dv by dx इधर हर बार हम इसको एक नंबर वन नंबर पढ़ते थे यहाँ यार u एंड v तो du by y equal to u plus v होता था du by dx plus dv by dx du by dx सेकंड नंबर एंड dv by dx थर्ड नंबर 14 सेकंड नंबर as it is here बे नंबर यहाँ आखे को आनो आज मुकी दो अने त्रण नंबर आनो आज मुकी दो आंसर 2 plus 3 इसका भी सिंप्लीफिकेशन होता है इसका सिंप्लीफिकेशन ऐसा कर देना 1 अपॉन 2 अंडरवुड x माइनस x स्क्वायर x 2 आगे आ गया x
अंडर रूट में मल्टीप्लीकेशन, अंडर रूट में मल्टीप्लीकेशन, एक्स इंटू ए वन एक्स माइनस एक्स इंटू एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, ये थर्ड नंबर कर दो। ओके, स्टूडेंट्स एग्जाम्पल नंबर 8 फिनिश हुआ। इस एक्सरसाइज में एग्जाम्पल टोटल 18 है, थोड़ा एग्जाम्पल की साइज बड़ी है, प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। 3 मार्क 4 मार्क के लिए IMP एग्जाम्पल है, बोर्ड के एग्जाम में शायद 3 मार्क में कभी कभी पूछा था ऐसा एग्जाम्पल, तो 3 मार्क माटे एग्जाम्पल महत्वना छे, याद रख बराबर प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ओके, थैंक यू, मिलेंगे ना हम नेक्स्ट टाइम लेक्चर नंबर 7 में। जो लेक्चर नंबर 7 स्टार्ट हुए इसके पहले आप लेक्चर 6 तक का डेरिवेटिव फिनिश कर देना, कंप्लीट कर देना, रिवीजन कर देना, रिपीट करके बार बार लिख के प्रैक्टिस करना, बराबर। स्कूल में नहीं है तो मैं आपके लेसन होमवर्क देता हूँ और होमवर्क चेक करूँ, ऐसा तो कुछ है नहीं। तो मैं आपको अपील करता हूँ कि आप घर पे काम करते होगे और जो भी प्रैक्टिस करनी पड़ती है करनी पड़ेगी, जो करना है करना पड़ेगा। टाइम हमारे पास जो है वो ही है, टाइम कोई एक्सटेंशन नहीं होगा। कहीं बार बार सरकार ऐसी नहीं कही कि चलो मार्च के बदले बोर्ड की एग्जाम 2 महीने लेट चालू हुआ है तो 2 महीने लेट एग्जाम लेंगे, ऐसा नहीं करेगा। एग्जाम तो मार्च महीने के सेकंड वीक में होगी, फर्स्ट सेकंड वीक में। तो टाइम लिमिट हमारे पास टाइम जो है वही है, और यह टाइम हमारा स्पेयर है नहीं मानना, जो टाइम है वो हमारा स्कूल सब काम चालू हो गई है ऐसा ही मानना, स्कूल चालू हो गई है ऐसा ही मान के काम करते रहना। ओके, थैंक यू, मैं आशा रखता हूँ काम करोगे ही।